अरे यार ये कैसी गाड़ी ले ली है आप, ना तो क्लच है ना गियर है, क्या मतलब है ऐसी गाड़ी लेने का। बेबी दिस इज एन साइलेंट इलेक्ट्रिक व्हीकल। अरे यार साइलेंट लेने की क्या जरूरत है, यहाँ पर मैं जी वैगन की सोच लेकर आगे निकल रहा हूँ कि कॉलोनी में पता लगेगा जब मैं गाड़ी लेकर निकलूंगा, और तुम्हें साइलेंट कार चाहिए। हम लोग क्या चोरी वोरी करने आए हैं यहाँ पर कि एकदम चुपके से निकल जाए कॉलोनी में से। अजय तुमको पता है ये गाड़ी 5.5 घंटे में चार्ज हो जाती है, 500 किलोमीटर चलती है। यहाँ पर मेरा मोबाइल 40 मिनट में फुल चार्ज हो जाता है, फिर भी मैं आलस के मारे उसको इसलिए चार्ज नहीं करता हूँ क्योंकि सोचता हूँ गाड़ी में चार्ज हो जाएगा, और यहाँ पर तुम गाड़ी के समेत मुझे चार्जर लेकर खंबे के नीचे खड़ा कर दे रही हो। चुप अभी, बस यार, कब से ये वो गाड़ी तो है ना, इतना क्या हो गया, उसमें नहीं चलाने तो निकलो मेरी गाड़ी से। सम्मान के साथ समझौता नहीं। कहाँ गए बाबू? यार